देख रहे हैं डॉक्टर साहब, पूरा दिन भर दिन खांसते रहता है। अच्छा रुको, टेंशन मत लो। उसको एक ऐसा इंजेक्शन लगाए ना, जिंदगी भर के लिए खांसी चला जाएगा। डॉक्टर साहब ये रहा। बाप रे। ये भगवान क्या जुल्म है। दूर साला, इसको खांसी हुआ या टीबी का बीमारी मिनट मिनट में सीन बदल दे रहा है। सारी बात